ये क्या कर रहे हो तुम लोग? मालिक साउंड इफेक्ट रिकॉर्ड कर रहे हैं। आपको पता है इंटरनेट से डाउनलोड करो तो मजेदार नहीं है, और जो है वो इतने महंगे। अरे मेरे होते हुए तुम्हें साउंड रिकॉर्डिंग की जरूरत है? मतलब एआई का दौर है, फेसबुक का अपना टूल आ गया है ऑडियो बॉक्स के नाम से। उधर जाओ, ट्राई डेमो में क्लिक करो, साउंड इफेक्ट का ऑप्शन सेलेक्ट करो, एक प्रॉम्प्ट लिखोगे, सारे साउंड के इफेक्ट के सैंपल आ जाएंगे। डाउनलोड करो और यूज करो अपनी वीडियो में। भाई एआई का दौर आ गया है, अब सब कुछ ऑनलाइन अवेलेबल है। और बियॉन्ड तारीख को ऐसे फॉलो करते रहो। टेक केयर।